तो भाई आज की वीडियो में हमारे पास एक मामूली सी प्रॉब्लम आ रखी है, जो कि हमारे लिए मामूली सी प्रॉब्लम है और बंदों के लिए है बहुत बड़ी प्रॉब्लम। तो इसमें प्रॉब्लम क्या आ रखी है, बात करते हैं उस पर। तो जब भी बंदा ब्रेक लगाता है चलते हुए तो इसमें बहुत ज़ोर से आवाज़ आती है, टक टक की। तो ये आवाज़ क्यों आती है मैं बताता हूँ आपको। यहाँ देखो, तो बंदे ने काफ़ी जगह चेक भी कराया, तो उन्होंने इसके ब्रेक शू भी चेंज करे। ठीक है, तो इसकी प्रॉब्लम की दिक्कत क्या है, देखो जो यहाँ पे गैप छूट जाता है, ये जो नट है ये काफ़ी बार बड़ा लगा देते हैं बंदे, तो इस कारण ये बहुत ज़्यादा हिलता है। अब जैसे ही टायर चलता है, ब्रेक लगती है, तो यहाँ पे गैप पैदा होता है, मतलब यहाँ पे स्पेस होता है थोड़ा सा, और तब यहाँ पे आवाज़ आती है। तो इसको हमारे को ठीक कैसे करना है, या तो हम इस नट को चेंज करा दें, या तो हम इसको टाइट करके देखेंगे। तो देखते हैं तो दोस्तों, हम इसको थोड़ा सा टाइट करके देखेंगे। अभी देखो आप, गैप है इसमें, दिख रहा हो अगर आपको, तो ये देखो, इसको टाइट कर देते हैं हम। ये मैंने ऐसे ही रहने दिया था, ये ढीला है ताकि मैं आपको दिखाऊं। ये देखो दोस्तों, ये एकदम टाइट हो चुका है, तो आप देख सकते हैं अब कोई आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है दोस्तों, बाकी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आपको प्रॉब्लम्स आती रहे। धन्यवाद।